अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का यूएई के नंबर 1 हिंदी समाचार चैनल यूएई समाचार में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आप तक पहुंचे आपकी खबरें आपके अपने यूएई के नंबर 1 हिंदी समाचार चैनल यूएई समाचार। तो ये है आज के मुख्य समाचार। यूएई सरकार ने अप्रूव कर दिया है फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए अपनी बनाई हुई कोविड-19 वैक्सीन की जानकारी देते हुए श्री अब्दुल रहमान अल ओवाइस, जो कि मिनिस्टर ऑफ हेल्थ एंड प्रिवेंशन हैं, उन्होंने कहा कि इस वैक्सीन के बहुत ही अच्छे नतीजे आए हैं क्लिनिकल ट्रायल्स के तीसरे चरण में, और इसी के बाद ये फैसला लिया गया है। टेस्ट ट्रायल्स के अनुसार वैक्सीन बहुत ही कारगर सिद्ध हुई है अब तक और बहुत ही अच्छी प्रतिरोधी क्षमता दिखाई है उसने वायरस के सारे संक्रमण से लड़ने में। इसके बारे में और जानकारी देते हुए डॉक्टर नवाल अल काबी, जो कि चेयरपर्सन है नेशनल क्लिनिकल कमेटी की कोरोना वायरस और प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर है तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए, उन्होंने इसकी विस्तार में जानकारी देते हुए कहा कि तकरीबन 125 देशों के 31,000 लोगों के ऊपर ये वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल्स किए गए थे 6 हफ्ते के अंतराल में, लेकिन वैक्सीन 1000 से भी ज्यादा ऊपर वॉलंटियर्स के ऊपर आजमाई गई जो कि कोई ना कोई बीमारी से ग्रस्त थे। साथ में ये भी जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि अभी तक कोई भी खतरनाक किस्म के साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिले हैं। वैक्सीन के बाद कोई भी मेजर कॉम्प्लिकेशंस उभर के सामने नहीं आए हैं। दुबई पुलिस ने एक टूरिज्म कंपनी के 2 मैनेजर्स और एक डीजे को पार्टी ऑर्गेनाइज करने के जुर्म में गिरफ्तार किया है। इन पर आरोप है कि इन्होंने 100 से भी ज्यादा लोगों के लिए एक बंद जगह में पार्टी का ऑर्गेनाइजेशन किया। जानकारी दी ब्रिगेडियर जमाल सलेब अल जल्लाफ, जो कि डायरेक्टर हैं क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के दुबई पुलिस में। उन्होंने कहा कि इन तीनों ने मिलकर यूएई के अटॉर्नी जनरल के एनफोर्समेंट पेनल्टीज का उल्लंघन करते हुए रिजोल्यूशन नंबर 38/2020 की अवमानना की है। गौरतलब है कि इनका एक वीडियो वायरल हुआ था सोशल मीडिया पे, जिसमें पूरी पार्टी के वीडियोस दिखाए गए थे और पार्टी के आयोजन के लिए इन्होंने किसी भी किस्म की कोई भी परमिशन नहीं ली थी और इस पार्टी में किसी भी किस्म के कोई भी एहतियाती कदम और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन नहीं किया गया था। कड़ा रुख अपनाते हुए इनके ऊपर 10,000 दिरहम तक के मुकालफे का प्रावधान है। एमिरेट्स शुरुआत करने जा रही है स्पेशल डिस्काउंट का स्टूडेंट ट्रैवलर्स के लिए। सारे विद्यार्थी जो कि ट्रैवल करना चाहते हैं, इसके अलावा हायर बैगेज अलाउंस यानी कि इनके बैगेज में भी रियायत दी जाएगी। इसके अलावा बुकिंग डेट से 7 दिन के अंदर अंदर अपनी बुकिंग चेंज भी कर सकते हैं। एमिरेट्स एयरलाइंस के प्रवक्ता का मानना है कि इससे काफी सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अपने परिवार वालों से काफी जल्दी मिल पाएंगे। तो ऑफर के साथ साथ फैमिली मेंबर जो कि उनके साथ में ट्रैवल करेंगे उनको भी डिस्काउंट दिया जाएगा। इस ऑफर के तहत 31 अक्टूबर 2020 से पहले टिकटों की बुकिंग करनी होगी और ये टिकटों की वैलिडिटी होगी 12 महीने तक। एमिरेट्स एयरलाइंस ने कितना प्रतिशत डिस्काउंट दिया जाएगा इसके बारे में कोई भी खुलासा नहीं किया है। पड़ोसी देश बहरीन की राष्ट्रीय एयरलाइंस नेशनल कैरियर गल्फ एयर ने अनाउंस किया है कि वो भारत और बहरीन के बीच में डायरेक्ट फ्लाइट्स की शुरुआत करने जा रहा है तिरुवनंतपुरम से 14 सितंबर यानी कि आज। के अलावा इसी हफ्ते कोचिन और कालीकट के लिए भी फ्लाइट्स की शुरुआत की जा रही है और आने वाले दिनों में भारत वर्ष के अलग अलग शहरों के लिए भी अनाउंसमेंट किए जाएंगे। अनाउंसमेंट किए गए हैं भारत और बहरीन के बीच हुए स्पेशल एग्रीमेंट के बीच में। प्रवासी भारतीय श्री पोथुगोंडा मेदी, जो कि 13 साल से यूएई में रह रहे थे बिना किसी वैलिड दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट्स के, उनके लिए उनका बर्थडे यानी उनका जन्मदिन एक गिफ्ट लेके आया है। ये तोहफा है कि श्री मेदी अपने 47वें बर्थडे यानी जन्मदिन पे भारत लौट पा रहे हैं बिना किसी फाइन भरे हुए। हैदराबाद के रहने वाले श्री मेदी के लिए ये पूरा सपना हकीकत में बदला भारतीय कॉन्सुलेट दुबई की मदद के कारण। श्री पोथुगोंडा मेदी ने भारतीय मिशन को बताया कि वो 2007 में आए थे विजिट वीजा पे और एजेंट जो उनको लेके आया था उसने उनका पासपोर्ट रख लिया और यहाँ आने के बाद में छोड़ दिया, जैसा कि अक्सर इन मामलों इन केसेस में होता है। तब से लेकर अब तक वो अलग अलग जगह पे काम कर रहे थे इलीगली, गैर कानूनी तरीके से, और जब इंडियन कॉन्सुलेट को उन्होंने अप्रोच किया, इंडियन कॉन्सुलेट ने दुबई के इमिग्रेशन ऑफिशियल्स के साथ में मिलकर इनके सारे के सारे फाइन्स को वेव किया। गौरतलब है कि जो एमनेस्टी की स्कीम चलाई जा रही है कि अगर मार्च 1 से पहले आपका वीजा एक्सपायर हुआ है तो 17 नवंबर तक आपके पास में वक्त है यूएई छोड़ने के लिए बिना किसी फाइन और बिना किसी एंट्री बैन के। इसी स्कीम का फायदा उठाते हुए श्री पोथुगोंडा मेडी ने ये अवसर का भरपूर फायदा लिया। मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आपका वीजा मार्च 1 से पहले एक्सपायर हुआ है, आपकी कंपनी रिन्यू नहीं कर रही है या ओवरस्टे लग गया है, इससे बढ़िया मौका आपको नहीं मिलेगा।
अपने सारे फाइन्स को माफ़ करवाने के लिए प्लीज़ अप्रोच करें टर्मिनल 2 के पास मौजूद डिपोर्टेशन सेंटर में अपने दस्तावेज के साथ। अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आप इंडियन कॉन्सुलेट दुबई जो कि अल्सीफ एरिया में मौजूद है, आप वहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। वो आपकी हर संभव मदद करेंगे पासपोर्ट यानी कि ट्रैवल आउट पास बनाने के लिए। उसी के बेसिस से आप वापस भारत लौट सकते हैं और वापस आ सकते हैं दूसरे किसी विजिट वीजास पे या डायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट वीजा पे। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट और पूर्व भारतीय कप्तान सौरव गांगुली आज पहुंचे शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में स्थिति का जायजा और पूरे क्रिकेट स्टेडियम का मुआयना करने के लिए। उन्होंने कहा कि आईपीएल के काफी युवा खिलाड़ी पूरी तरीके से तैयार हैं शारजाह क्रिकेट स्टेडियम की विकेट पे खेलने के लिए, जहाँ पे क्रिकेट के महान खिलाड़ी जैसे सनी गावस्कर और सचिन तेंदुलकर ने इतिहास लिखा था। गांगुली के साथ में आईपीएल के चेयरमैन ब्रजेश पटेल, फॉर्मर आईपीएल चेयरमैन राजीव शुक्ला, हेमंग अमीन जो कि सीईओ हैं आईपीएल के, भी मौजूद थे। इनकी अगुवाई करने के लिए श्री वालिद बुखातिर जो कि वाइस चेयरमैन है शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के, और खल्लाफ बुखातिर जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर हैं बुखातिर ग्रुप और सीईओ हैं शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के। अबू धाबी के मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शंस फरारी वर्ल्ड अबू धाबी, यास वाटर वर्ल्ड, वार्नर ब्रदर्स जो कि यास आइलैंड पे मौजूद हैं, उसके अलावा क्लाइम बीटी अबू धाबी को गो सेफ सर्टिफिकेट यानी कि बिल्कुल सेफ हैं यूज करने के लिए सर्टिफिकेशन दिया है डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर एंड टूरिज्म ने। सर्टिफिकेट ग्लोबल स्टैंडर्ड की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। सेफ्टी और क्लीनलीनेस यानी सफाई के मामलों में जितनी भी टूरिज्म रिटेल एस्टेब्लिशमेंट यानी कि जो स्टोर्स हैं अबू धाबी अमीरात में उनके प्रति। इसके बारे में अल हसन कबूस अलजाबी जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं ऑपरेशंस के फरा एक्सपीरियंसेस में, गेस्ट की सेफ्टी और हेल्थ प्रिकॉशंस सबसे ज्यादा अहम हैं। इसी के तहत काफी कड़े नियम और काफी कड़े एहतियात बरती गई है तमाम अथॉरिटीज के साथ में मिलकर, जिससे कि पूरा थीम पार्क और अट्रैक्शंस संक्रमण मुक्त रह सकें। बहुत ही जल्द अबू धाबी में एक रियल एस्टेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशन सेंटर खोला जा रहा है कि रियल एस्टेट से जुड़े हुए तमाम मामलों के ऊपर सुनवाई करेगा, जिससे कि अबू धाबी जुडिशियल डिपार्टमेंट के ऊपर थोड़ा सा बोझ कम हो सके। इस रियल एस्टेट डिस्प्यूट सेटलमेंट सेंटर में क्वालिफाइड रियल एस्टेट यानी प्रॉपर्टी से जुड़े हुए एक्सपर्ट्स होंगे जो कि दोनों पार्टीज के बीच में सारे मतभेद और मुद्दों को आपसी सलाह मशवरा करके सुलझाने की कोशिश करेंगे, इससे कोर्ट में इस तरह के रियल एस्टेट डिस्प्यूट वाले केसेस कम किए जा सके। ये जानकारी दी है श्री यूसुफ सईद अल आबरी जो कि अंडर सेक्रेटरी हैं जुडिशियल डिपार्टमेंट के। यूएई के तमाम घरों के अंदर फायर डिटेक्शन सिस्टम लगाना अनिवार्य हो गया है जो कि सीधा कनेक्ट किया जाएगा सिविल डिफेंस के ई सिस्टम के साथ। इस नए प्रस्ताव को कैबिनेट के महामहिम शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम जो कि यूएई के उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी हैं की अध्यक्षता में मंजूरी दी गई। फिलहाल जिन घरों में ये सिस्टम नहीं लगाया हुआ है उनके पास में 3 साल का समय है ये सिस्टम लगाने और सिविल डिफेंस के साथ कनेक्ट करने के लिए। गौरतलब है कि 2018 और 19 के साल में अब तक 68 से भी ज्यादा लोगों की मृत्यु हो चुकी है अलग अलग रेसिडेंशियल और कमर्शियल आगजनी की घटनाओं में, जिसके बाद ये फैसला लिया गया है। वही कस्टम्स अब तक 3.2 मिलियन दिरहम के रिसाइकलिंग कर चुका है नकली और जाली सामानों की। तहत 1,48,700 से भी ज्यादा फेक यानी कि जाली सामान जो कि 46 इंटरनेशनल ब्रांड्स को बिलोंग करते हैं उनको रिसाइकल किया गया नष्ट करने के बजाय। जानकारी दी है श्री यूसुफ उजैर मुबारक जो कि डायरेक्टर हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के। आईपीआर विभाग अंतर्राष्ट्रीय ब्रांडों के अधिकारों और उन्हें नकल से बचाने के तरीकों के बारे में बहुत गंभीर है। श्री मुबारक ने कहा, नकली सामानों को नष्ट करने के बजाय हम उन्हें रिसाइकलिंग के विकल्प प्रदान करते हैं क्योंकि ये अधिक पर्यावरण यानी कि एनवायरमेंटल फ्रेंडली है। पिछले 24 घंटों में 777 नए कोरोना के केसेस निकल के सामने आए हैं, वहीं 530 नए रिकवरीज भी देखी गई है। अच्छी खबर यह है कि पिछले 24 घंटों में एक भी मृत्यु दर्ज नहीं हुई है। फिलहाल एक्टिव केसेस हैं 9,886 यानी 9,886 पे। आंकड़ों तक पहुंचने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड प्रिवेंशन ने 61,000 नए कोविड-19 के टेस्ट भी किए। दुबई में मौजूद हॉलीवुड से प्रेरित थीम पार्क मोशन गेट दुबई पार्क्स एंड रिजॉर्ट्स के अनुसार 23 सितंबर को फिर से खुलने वाला है। साथ ही उसी दिन खुलने वाला वहीं पे मौजूद लापिता होटल और रिजॉर्ट। मोशन गेट के फिर से शुरू होने के साथ 27 सवारी और आकर्षण होंगे जो कि एक्शन में वापस आएंगे। बेशक तापमान की जांच और चेहरे के मुखौटों के साथ जगह में सुरक्षा के उपायों को बढ़ाया जाएगा। हालांकि दुबई में सोने के आसमान छूने के भाव के कारण
काफी कमी देखने को मिली है, लेकिन ये रिटेल ज्वेलरी के बिजनेस करने वाले अपने गोल्ड होल्डिंग्स का कुछ हिस्सा सराफा बाजार में बेच रहे हैं और इस तरह कैश निकाल रहे हैं। इससे उन्हें अपना ऋण को कम करने में मदद मिली है और कुछ मामलों में यहाँ तक कि उन्हें एक साफ लाभ देने में भी मदद मिली है। अगस्त की शुरुआत में सोना $2075 प्रति औंस के सभी स्तर को छू गया था और अब ये 1949 के लेवल के आसपास है। आपकी जानकारी के लिए एक औंस में होते हैं 31.99 ग्राम। यूएई के लीडिंग बैंक में से एक अमीरात एनबीडी ने इजराइल के एक प्रमुख बैंक हापोलिम के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, जो कि इजराइल के सबसे बड़े बैंकों में से एक है। बैंक हापोलिम के सीईओ काटलर ने कहा, संयुक्त अरब अमीरात में एक अग्रणी बैंक के साथ समझौता एक सफल उपलब्धि है, जो कि इजराइल के ग्राहकों को सीधे संयुक्त अरब अमीरात और उसके बाद अन्य देशों से लेन देन करने की अनुमति देगा। उन्होंने कहा, इस तरह के समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला पहला बैंक होना एक बड़े सम्मान की बात है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे आप तक पहुंचे यूएई के तमाम बड़े और इम्पोर्टेंट समाचार सबसे तेज और सबसे पहले। अगर आप यूएई में अपना नया बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, अपनी नई कंपनी सेटअप करना चाहते हैं, तो हम आपको प्रोवाइड करते हैं सारा A to Z पूरा सॉल्यूशन और सबसे रिलायबल यानी सबसे विश्वस्त स्पॉन्सर के साथ, वो भी सबसे इकोनॉमिकल रेट्स पे। चाहे आप बिजनेसमैन हैं, व्यवसायी हैं, टूरिस्ट हैं या फिर आप एक सुनहरे भविष्य की तलाश में यूएई में जॉब में आना चाहते हैं, या फिर आपको 90 दिन की या 1 महीने की टूरिस्ट या व्यवसायी बिजनेस की वीजा चाहिए, या फिर फ्लाइट टिकट्स, शेयरिंग एकोमोडेशन और होटल एकोमोडेशन के लिए आपका वन स्टॉप सॉल्यूशन है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया व्हाट्सएप का हेल्पलाइन नंबर के अलावा सारी जानकारी के लिए आप अपने कमेंट्स भी डाल सकते हैं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में। हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आपके सारे सवालों के जवाब आप तक पहुंचाए जाए। तो आज तक के लिए इतना ही दोस्तों, मैं विजय चौधरी लेता हूं आपसे इजाजत। मैं मिलूंगा कल नए ताजा समाचारों के साथ। तब तक रखें अपना ख्याल। सत श्री अकाल, मां सलामा, शबा खैर, नमस्कार।